ये हमारे हैं दो कुत्ता लोग, एक ये रहा, एक ये बैठा है। हमारे पास में दो कुत्ता है। और नेचर का साउंड देखिए आप, कोई बैकग्राउंड वॉइस को साइलेंट करने का आवश्यकता नहीं, कुछ भी नहीं, जो सुनाई दे रहा है वो परफेक्ट है। देखो नेचर साउंड कितना इम्पैक्टफुल लग रहा है।